बस में रोला कैसे जमाए, टॉप 3 हैक्स। नंबर 1, बस में घुसते ही बस कंडक्टर को बोलो, चल बे दल्ले साइड हट। इससे बस कंडक्टर को लगेगा कि कोई सिग्मा आदमी बस में आ गया है, वो तुरंत डर के साइड हट जाएगा। नंबर 2, बस में अगर कोई आपके रास्ते से नहीं हट रहा और आपको अंदर घुसने से रोक रहा है तो आप स्पाइडरमैन बन के कूद के चले जाओ और उसके मुंह पर एक पाद मार दो। इससे आपका ऑरा बस में चारों ओर महसूस होने लगेगा। नंबर 3, तुम्हारे पास टिकट लेने टीसी आए तो उसको बोलो, चल हट बे दल्ले स्टाफ है। अगर ना माने तो उसको उधरी कोहनी धर दो। इससे चारों तरफ तुम्हारा रोला जम जाएगा। शायद फिर कभी ना मिलूं, फॉलो कर लो, सिग्मा बना दूंगा।